हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम शारिक हुसैन है। मैं IRS इन्फोटेक फरुखाबाद में प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स कर रहा हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि मदरबोर्ड पर CPU को इंस्टॉल कैसे करते हैं। CPU को इंस्टॉल करने के लिए हमें एक मदरबोर्ड चाहिए होता है, एक CPU चाहिए होता है, CPU फैन और एक स्क्रू ड्राइवर। तो मदरबोर्ड पर CPU सॉकेट बना होता है जिस पर हम CPU को इंस्टॉल करते हैं। CPU सॉकेट पर ये लॉक लगा होता है। इस लॉक को हटाकर इसकी ट्रे को ओपन करते हैं और ये CPU होता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको ब्रेन ऑफ कंप्यूटर भी कहा जाता है। इस CPU को CPU सॉकेट पर लगाने के लिए इसके इंडिकेशन देखना होते हैं। CPU पर दो इंडिकेशन बने होते हैं, जिस तरह से आप देख सकते हैं ये दो कट बने हुए हैं। सेम कट CPU सॉकेट पर भी बने होते हैं। इन कट को हमें मैच कराकर CPU को इस पर इंस्टॉल करना होता है। इसको इंस्टॉल करने के बाद इस ट्रे को यहाँ पर रखकर और इस लॉक को लॉक लगा देते हैं। उसके बाद जब ये CPU हमारा कंप्यूटर पर वर्क करता है, CPU पर लोड पड़ता है, तो ये CPU काफ़ी हीट होता है। इस हीट को कम करने के लिए ये कूलिंग फ़ैन इस CPU के ऊपर लगाते हैं। CPU के ऊपर CPU फ़ैन लगाने के लिए ये CPU का नीचे का बेस होता है, जिसको मदरबोर्ड के बैक पैनल पर रखकर इसके ऊपर प्रोसेसर फ़ैन को रख देते हैं और इसके स्क्रूज़ को टाइट करते हैं। इसको स्क्रू को टाइट करने के लिए स्क्रू ड्राइवर की हेल्प करते हैं। इस स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से इसके स्क्रू को टाइट कर देते हैं। अब यहाँ पर CPU और CPU फ़ैन दोनों लग चुके हैं। उसके बाद CPU फ़ैन को पावर देने के लिए मदरबोर्ड पर CPU फ़ैन को पावर देने का एक सॉकेट बना होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इस सॉकेट पर इस CPU फ़ैन के कनेक्टर को लगा देते हैं और इससे हमारे CPU फ़ैन को पावर मिलती है। यहाँ पर हमारा CPU फ़ैन और CPU इंस्टॉल हो चुके हैं। मैं प्रधानमंत्री जी और NSDC की पूरी टीम को धन्यवाद देना चाहता हूँ, जिन्होंने इस स्कीम को चलाया और हमें इस कंप्यूटर हार्डवेयर के कोर्स से इतना सब कुछ सीखने को मिला। थैंक यू।